న్యూస్ మావోయిస్టు పార్టీకి ఎదురు దెబ్బ తగిలింది ఒడిశా మల్కన్గిరి జిల్లాలో ఇరవై రెండు మంది మావోయిస్టులు లొంగిపోయారు ఒడిశా డీజీపీ వైబీ కురానీ ఇతర సీనియర్ అధికారుల సమక్షంలో సరెండర్ అయ్యారు లొంగిపోయిన మావోయిస్టుల వద్ద నుంచి తొమ్మిది తుపాకులు నూట యాభై రౌండ్ల మందుగుండు సామాగ్రి ఇరవై కిలోల పేలుడు పదార్థాలు 13 ఐఈడీలు జెల్టన్ స్టిక్స్ ఇతర వస్తువులను స్వాధీనం చేసుకున్నారు. లొంగిపోయిన మావోయిస్టులకు ప్రబోధన తరపున పునరావాసం కల్పిస్తామని అన్నారు. సంగారెడ్డి జిల్లాలో 22 మావోవాది నే ఆత్మ సమర్పణ किया है पुलिस के पास में जिसमें एक डिविजनल कमेटी मेंबर थे एरिया कमेटी मेंबर और 15 पार्टी मेंबर शामिल हैं और काफी भारी संख्या में अस्त्र शस्त्र के साथ उसने उन्होंने सरेंडर करा है। जिसके अंदर ए के फोर्टी सेवन राइफल इंसास राइफल एस एल आर राइफल और अन्य अन्य सरंजाम शामिल है जैसा की आप सभी जानते हैं माननीय गृह मंत्री महोदया ने पूरे देश को एक आह्वान दिया है और एक तारीख सुनिश्चित करी है जिसके अंदर कहा गया है माओवाद का जो है मूल पोछ करा जाएगा उड़ीसा राज्य और उड़ीसा पुलिस उसी टारगेट को पूरा करने के लिए मिशन मोड में लगी है और उसमें मैं कहूंगा आज एक भारी सफलता मिली है मैं यहां पर माननीय मुख्यमंत्री महोदय को धन्यवाद देना चाहूंगा कि उन्होंने कुछ दिन पहले एक आत्म समर्पण और पुनर्वास योजना का घोषणा करी थी जिसमें आत्मसमर्पण करने वाले माओवादियों के लिए उनका पुनर्वास करने के लिए काफी कुछ उसके अंदर पैसे की भी व्यवस्था करी गई है और घर की व्यवस्था करी गई है जिससे मुझे लगता है कि उत्साहित होकर अब माओवादी माने सामने आ रहे हैं और सरेंडर कर रहे हैं और मुझे आशा है और पूरा विश्वास भी है कि आने वाले दिनों में ये जो आत्मसमर्पण का कार्य आज यहाँ पर मलकानगिरी में आरंभ हुआ है ये और जिलों में भी जोर पकड़ेगा सभी के द्वारा जो भी माओवादी जहाँ भी वो उपस्थित हैं मैं उन सबको उन सब से अपील करता हूं कि वो हिंसा को छोड़ें और मुख्य स्रोत में वो शामिल हों और सरकार की तरफ से उनके पुनर्वास के लिए सारी व्यवस्था ये वीडियो मेक नचते लाइक कोटी शेयर चेसी माँ वाइके टीवी चैनल सब्सक्राइब चेयंडी